गोरखनाथ कितना सुंदर है। हमारा छोटा सा फार्म है, इसमें देखिए कितना सारा गोरखनाथ मुर्गी है और देखने में तो बहुत खूबसूरत है, काली काली है। इसका मांस भी बहुत काला काला है। देखिए फ्रेंड, पानी पी रहा है और देखिए जब लाया था तो छोटा छोटा था, एकदम छोटा छोटा। अभी तो 2 किलो के जितना हो गया। और कुछ दिन बाद में वो अंडा देना शुरू कर देगा। और मार्केट में इसका दाम भी बहुत ज़्यादा है। ऐसा और इसका बैठने का देखो, ऊपर में बनाया है, इसमें बैठते हैं।